स्टार्ट करते हैं। सैंड खेलने वाले हैं आज। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी ज्यादा अभी है ना, सबसे पहले हम लोग क्या करें, केक तो मुझे आता है, बहुत आसान है। सबसे पहले सिमरा इसको रख, इधर रखो। सबसे पहले हमें इधर रख दे के। सबसे पहले हमें बॉल बनानी है। थोड़ी सी सैंड ले दूं? नहीं हो, नौ बल्कि नौ। थोड़ी सी सैंड दे रहा हूँ उससे ना। देखिए हमें बॉल्स बनानी है बहुत सारी। थोड़ी सी अगर सिमरा अभी बॉल्स को इसमें नहीं डालना, खलत बना दी। ऐसे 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 मुझे आती है फ्रेंड्स। ये को ऐसे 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 यूं करते रहेंगे तो उतर रहेगा। अब वन बॉल हमें इधर इसमें डाली। ओ ये इसका स्ट्रेट हो रहा है। चलो कोई बात। We made so many balls। कितनी सारी बॉल्स हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 बॉल्स हैं। अब हम लोग आप चाहे तो पता कितनी बना सकते हैं। आप वो 18 भी बना सकते हैं, 16 भी बना सकते हैं, जितनी बनानी है। अब बकेट में डालेंगे। यस, बकेट में। वाओ, कितनी सारी बॉल्स हैं। यस, ओ टूट गई बॉल। चलो कोई बात। चलिए अब हमें क्या करना है, ये लेना है अब, और इसको ऐसे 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 देखिए, इसे यूँ सीधा हो रहा इस तरीके से। जितना आपसे दब रहा है ना उतना दबाइएगा। हमें इसे, हम लोग को आज पूरा ही दबा कर रखने के। फ्रेंड्स हमें इसको ना जोर जोर से प्रेस करना है। प्रेस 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 थक गया प्रेस प्रेस कहते कहते। अब 1 2 3 स्टार्ट। ओ टूट गया। कोई चलो कोई ना बना तो। फ्रेंड्स अब हमें ना इतना कर कर थोड़ा सा दबाना है। अब ये जो ये ना ये करूँगा। ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छा लगा ये इस तरह क्या ना गोल सा ना, फिर आपको देखिएगा निशान। अब ऐसे हमें गिराना है। को खराब नहीं हो रहा। आपको एक टेक्निक बता रहा हूँ ना केक बनाने की, वो आप करिएगा। ये ऐसे ऐसे। अगर खराब हो जाएगा तो कोई बात नहीं, आप दोबारा से बना लीजिएगा, कोशिश कर लीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए ना फ्रेंड्स कितना अच्छा। यस फ्रेंड्स, ऐसे ऐसे करना है, ऐसे ऐसे।
फ्रेंड्स केक इज रेडी नाउ। अब ये हम लोग स्यूअर्स तोड़ तोड़ के हम लोग सैंड मिला रहे हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो मत देखिए। अरे सिमरा किसी की बर्थडे नहीं हो रही। चलो कैंडल निकाल देते हैं। कैंडल बुझ गई। चलो केक खा कर चेक करते हैं कैसा था। कैसे भी सेंट है। चलो खराब कर दो। हमला अटैक। नेक्स्ट क्या बनाया सोचते ये देख रहा फ्रेंड्स। ट्रक, मैं ट्रक को चला रहा हूँ। ओह तो बस आ रहा है। इतना बस आ। फ्रेंड्स बहुत मज़ा आ रहा है। इसलिए मज़ा आ रहा है कि 2 बाय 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 टाटा बाय बाय। ठीक है टाटा बाय बाय।